नमस्कार किसान भाइयों जी, ये ट्रैक्टर 1035 DI और कंडीशन इसकी देख सकते हैं। 3 सिलेंडर 36 हॉर्स पावर और बैग वगैरह चला हुआ भंडा पड़ा है। इसी मट्टी में भी पड़ोसी जमी पड़ी है और स्टिकर तो ओरिजिनल है, बम्पर लगा हुआ है लेकिन पेंट पुत्सा रहा हुआ हल्का सा ऊपर से बोनेट पे से और ऐसी मड़गाड़ों पे से। टायर इसमें C8 12/4/28, C8 सम्राट 30 पैसे के आसपास और जी अगले वाले ख़त्म से हैं। और नंबर इसका UP 50 का है। कीमत की जो बात है वीडियो के लास्ट में बता दूंगा, वीडियो पूरी देखें और मौके पर आकर चीज़ भी अपनी संतुष्टि करके उसके बाद ही सौदा करें। और लोकेशन जो मावाने के पास की इनकी और गाँव टोड़ा। कमेंट कर लिए इस ट्रैक्टर के लिए हो या मेरे फ़ोन पर फ़ोन करना है बाकी जानकारी के लिए। पीछे से दिखा रहा हूँ, मडगाड़ थोड़े से लगे हुए हैं, मुड़ रहे हैं मडगाड़। और इधर वाला भी दिखा रहा हूँ। बड़े किसान हैं, कई सारे ट्रैक्टर खड़े हैं, उनकी सोच खड़ी है उधर पल्ली तरफ। और पिछला हिस्सा देख सकते हैं, ईंच वगैरह मट्टी लदी पड़ी है, इनका अपना काम में चला हुआ है। ये नीचे से भी दिखा रहा हूँ। और जी इधर से भी दिखा रहा हूँ, रिम वगैरह देख सकते हैं, रिम सारे सही हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगले टायर तो खैर ख़त्म से। और मैसी सिम्सन कंपनी का इंजन इसमें 36 हॉर्स पावर का। और मॉडल जो है ये 95 मॉडल है जी, है 96 मॉडल। 96 स्टार्टिंग दिखाते हैं जी। एक मिनट स्टार्टिंग दिखाते हैं अभी। ये स्टार्टिंग है इसकी। सिलेंडर जो है नीचे ना पट रहा है। मैं दे रहा ना, 1 मिनट रुक जाओ ना, 1 मिनट रुक जाओ जी। सिलेंडर पट रहा है इसका। और जी आवाज़ भी थोड़ी ऐसी काट रहा हूँ, उधर से दिखा रहा हूँ, देख हो रहा है। ये सिलेंडर पट रहा है, आवाज़ देख सकते हैं आप। तो जो कीमत की बात है वो वीडियो के लास्ट में बता दूंगा। तेल भी कम है इसमें। तो ऊपर ही डाल दूँगा डिस्क्रिप्शन में, बाकी जानकारी उस पर देख लियो। धन्यवाद।